क्या आपके घर में भी किसी के खर्राटों की गहरी नींद की निशानी माना जाता है? तो सावधान हो जाइए, ये सुकून नहीं बल्कि एक मौन महामारी का संकेत हो सकता है। कैसे, ये रिपोर्ट देखिए। और इसका बहुत बड़ा एक कारण मोटापा है। विश्व नींद दिवस 2026 पर पीजीआई चंडीगढ़ के विशेषज्ञों ने चौंकाने वाला खुलासा किया है। भारत में करीब 10 करोड़ लोग स्लीप एपनिया की चपेट में हैं, जिनमें से अधिकतर को पता तक नहीं कि वो बीमार हैं। सोते समय सांस रुकने से शरीर में ऑक्सीजन का लेवल गिर जाता है। अगर इसका इलाज न हुआ तो ये हाई बीपी, डायबिटीज, हार्ट अटैक और स्ट्रोक का सबसे बड़ा कारण बनता है। तो ये बहुत ज़रूरी है ये देखना हमारे साथ कि हम अर्लीस्ट इसका डायग्नोसिस करवा के इसका इलाज करवा सकें, ताकि ये गंभीर समस्याएं जो आगे हमारे को ज़िंदगी में हो सकती हैं वो उससे बचाव हो सके। खतरा सिर्फ बीमारी तक सीमित नहीं है। दिन में आने वाली नींद सड़क हादसों की बड़ी वजह बन रही है। इसीलिए विशेषज्ञ अब भारी वाहन चालकों के लिए स्लीप स्क्रीनिंग अनिवार्य करने की मांग कर रहे हैं। या कोई लक्षण है खर्राटों के साथ तो